what is up? क्यों उदास है सब लोग? हाँ? पबजी बैन है, मालूम है ना? अब फ्री फायर का गाना बनाएंगे ना? ओपी नहीं मालूम है तो सुन। पबजी हो गई बैन, अब फ्री फायर खेलूंगा, रातों को नहीं चैन, अब फ्री फायर खेलूंगा, क्लैश स्क्वाड में जाके नंबर 1 पे ले लूंगा, अकेला जाके पूरी स्क्वाड को पेलूंगा, कलाहारी पे नहीं बरमूडा जाऊंगा, स्नाइपर हाथ लेके सबको उड़ाऊंगा, ऑनलाइन लेक्चर में फ्री फायर चलाऊंगा, चिकन डिनर नहीं पूजा करवाऊंगा।